भारत मौसम विज्ञान विभाग ने गुजरात और पूर्वी भारत में भारी बारिश का अलर्ट बताया है। नमस्कार किसान साथियों, मैं हूं अक्षय कुमार। आइए नजर डालते हैं आज की प्रमुख कृषि खबरों पर। कच्छ की खाड़ी में बने दबाव के कारण 30 सितंबर से 2 अक्टूबर तक सौराष्ट्र और कच्छ में भारी बारिश हो सकती है। 2 से 4 अक्टूबर तक पूर्वी भारत में भी बारिश पड़ेगी। उत्तर पश्चिम भारत में रात का तापमान सामान्य से 3 से 5 डिग्री ज्यादा है और 4 अक्टूबर तक ऐसा ही रहेगा। देश में गन्ने की खेती से जुड़ी चुनौतियों का हल निकालने के लिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ICAR में स्पेशल टीम बनाई जाएगी। कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि ये टीम किसानों, वैज्ञानिकों और इंडस्ट्री से सुझाव लेकर गन्ने की नीति और रिसर्च की दिशा तय करेंगी। उन्होंने कहा कि रिसर्च का सीधा फायदा किसानों तक पहुंचना चाहिए। सोयाबीन उत्पादक किसानों के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने भावांतर योजना लागू की है। इसका रजिस्ट्रेशन 3 अक्टूबर 2025 से शुरू होगा और स्कीम 24 अक्टूबर से प्रभावी होगी। किसान पहले की तरह अपनी फसल मंडियों में बेचेंगे। अगर MSP से कम कीमत मिलेगी तो घाटे की भरपाई योजना से मिलेगी। साथ ही पीले मोजेक रोग से हुए नुकसान पर भी किसानों को राहत दी जाएगी। ऐसी कृषि खबरों के लिए देखते रहे किसान ऑफ इंडिया न्यूज अपडेट।